और तो मतलब डार्क पेट में जरा मुझे वो बहुत दिक्कत है तो फिर यार मैं करण भाई 50 आनंद आ गया। चलो गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज हम लोग जा रहे हैं, ये मेरे साथ है शुभम। आज ये पर्सन न्यू है, ये भी एक शुभम है। ये हमारे साथ वरुण भी है। तो आज हम जा रहे हैं एक छोटा सा चैलेंज करने, मिर्ची चैलेंज। इसका भाई मैं आप लोगों को रूल बताता हूँ सबसे पहले तुम्हें सबको। तो भाई पता क्या है इसमें, जितनी बारी मैं हॉर्न ब्लो करूँगा ना उतनी बारी सबको मिर्ची खानी है, ये ठीक है। और नहीं ऐसा कुछ कोई सीन नहीं है अपने पास, दही भी है, दही भी है अपने पास, ऐसा कोई सीन नहीं है। तो हम छोटा सा एक, जैसे हमारे चंडीगढ़ में चौक बोलते हैं, इस चौक से लेके उस चौक पे जा रहे हैं, बस इतने में ही देख लेते हैं इनकी हवा निकलती है। अभी तो नहीं बजा। और अभी जैसे कि करण भाई ने कहा धुआं तो पता चलेगा कि कहाँ से निकलेगा, आगे से या कहीं और से। ले भाई पकड़ के रख अपने पास ही। तो ये हमारी हरी मिर्च आ गई है, जो देखने में भी आप दिख रहे हो कि काफ़ी डार्क है। और तो मतलब डार्क है तो मतलब बहुत ज़्यादा ये तीखी हो सकती है। पेट में जरा मुझे खा के अभी तो मैंने प्रेस भी नहीं करा। और थोड़ा भीड़ वाले इलाके में चलते हैं ना। गाड़ी स्लो चलाओ कि धीरे चलाऊं? धीरे चलाओ कि स्लो चलाऊं? अरे कहना क्या चाहते हो? फास्ट चलाओ। अरे हट नहीं रहा यार, मुझे मजबूर कर रहा है। और भाई अभी रुक जा, मुझे निकल रहा है रास्ता, नहीं देने चल आगे दिखा। डर लग रहा है शिवम, मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। बस आ गए हम। ये शुभम भाई के हाथ देखते हुए थोड़ा भीड़ वाले इलाके में आ गया। यहाँ पे तो यार और मारना ही पड़ेगा। ये तो बच गया। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। चलो भाई, सो पहला बच चुका है अपना अलार्म। ले आओ भाई, आ जाओ। सबसे पहले ये अंकल भी नहीं मान रहे हैं। भाई बस से हट जाएगा अंकल। एक बाइट खानी है। ले शिवम, सबसे पहले यही कैसी लगी? आगे स्वाद। ओए बहुत दिक्कत है। ओ यार, नहीं पूरी फेंकनी नहीं है। इतनी तिक्की नहीं है यार। निकल जा भाई, निकल जा। चबा मत, निकल जा। इसके रिएक्शन देखो। पकड़ी से खा रहे खुला। तो गाइस लिटरली बहुत ही ज्यादा तिखी है ये। शिवम भाई आप भी दिखाओ, वरुण भाई इनसे कैमरा लेके इनकी रिएक्शन लो शिवम भाई के। मुझे भी खाना पड़ेगा तो और क्या, इधर कैमरे में। तो फिर यार मैं खाइए तो देख सकते हो। यार ये तो गलत बात है। ये है वो खानी तो तुझे भी पड़ेगी, एक बार फोन बजा पूरी डालनी पड़ेगी मुंह में। हाय अब पता लगा। नहीं भाई बहुत ज्यादा दिक्कत है। हालत दिख में होगी। ये एक भाई साहब हमारे सही पड़ जाएगी मेरी। भाई मैं तो तुम्हें बचा ही रहा हूँ जहाँ तक है। भाई हमें क्या, खुद भी तो बचेगा। देख तो मार नहीं रहा है। गोलू होता उसकी तोतली आवाज सही हो जाती। सही बोल। देखिए अभी हम लोग रेडी होने वाले एक बार और। करण भाई 50 रुपए ले रहे हैं यार, और में प्रेस थोड़ा बचा के। 50 रुपए के चक्कर में 5000 का नुकसान भी तो हो सकता है। ओ भाई साहब, ये भाई नहीं यार नहीं। शुभम दिमाग से पानी। अभी तक एक भी भाई पानी पी के ना मोड़ती यार। तुम्हारे को मिर्च लग रही है? तुझे मिर्च लग रही है? देखो अभी तक नहीं लग रही है भाई। भाई दे कितनी खाई है। ले मेरी भी तो खा ले भाई। ले मेरी भी खा ले। खा ले भाई, खा ले भाई।
ये तो यार एक एक मिर्च ने ही काम कर दिया। भाई सारी खानी और वो भी पूरी नहीं खाई गई। और शिवम को मजा आ रहा है खाने में। शुभम कहाँ पर है मेरे भाई ये देख, मैंने देख कितने खा लिए, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। शिवम को दूसरी मिर्च की जरूरत है जाने की लोड। तो गाइज ये आदमी फिट नहीं हो पा रहा है इस छोटी सी मारुति में। तो इतना सपोर्ट करो ना गाइस। हाँ इतना सपोर्ट करो कि एक फॉर्च्यूनर ले ले और ये फिट आ जाए इसके अंदर, और किसी की दिक्कत नहीं है हमें। ये मिर्च खत्म होने वाली है बस मेरे यहाँ पे। आप बच जाएगा। मारने की जरूरत नहीं है ब्रो, बचेगा आराम से चलोगे तो यार कहाँ मारने की। तो भाई आगे वाला जब निकलेगा तभी तो तुम भी निकलोगे यहाँ से। चलो बच एक गया घंटे के वहाँ बनना एक चल चल भाई शुरू हो जा। आ गया मजा। आकड़ भी है। फेस इधर कर। आंखों पे भी लग रही है। भाई भाई मेरे अरे आवाज कड़क का ही। कब खत्म होएगी ये? इतनी तिक्की है ना, करण भाई के बाद पता क्या निकल रही है, खाली को बोल रहे हैं खाई। ये अंकल भी मजबूर कर रहा है मुझे अंकल को मैं आवाज मार के साइड कर दूं। साइड हो। यार चलो भाई देखो once again करण निकल जो निकल। एक और खानी पड़ेगी। सुबह सुबह ना खाली मैंने सुबह सुबह तुम्हारे ना ये मेरी बच्ची निकलो, है भाई। अगर ऐसे निकलोगे ना सुबह सुबह तुम्हारे वैसे ही निकलेगी। बच गया। बच गए। यार बहुत तिक्की मिर्च है यार, कहाँ से लिए मिर्च? और इसे तो मजा आ रहा है खाने में। किसको? शिवम को। भाई मेरे को देखो यहाँ पे इतनी ला भाई, बच्ची है, दूसरी मेरे को मिर्ची मिर्ची नहीं ला लग रही है भाई। मेरे को मिर्ची नहीं लग रही जबकि मैंने दही भी नहीं खाई है अभी तक। दूसरी मिर्च रेडी है शिवम के लिए। मेरे लिए थोड़ा ना भाई, मेरे तो खत्म होने वाली है ना। तो फिर दूसरी रेडी है। ना भाई ऐसे कैसे रेडी है, ये भी खत्म होने ऑर्डर वाली है। बजाना मेरे बजवाने पे मुझे मजबूर कर रहे हैं। यहाँ तो बजेगा ही बजेगा, लाइट में। भाई बस बहुत हो गया। क्या क्या अब बहुत हो गया, अब नहीं हो रहा है। हॉर्न बज गया भाई, खाने तो इसका पड़ेगी। हॉर्न बज गया गाइस, इसका बलून का हॉर्न बज नहीं बस गया। और नहीं। नहीं खानी तो पड़ेगी गाइस। धुएं निकल रहे पीछे से इसके। सुबह निकलेंगे। बस गाइस कैरेट को खत्म करते हैं। मिर्च भी खत्म हो चुकी है। और हम भी खत्म हो चुके हैं। करण मिर्च भाई के साथ साथ हम भी खत्म। अब करण भाई को सुबह ही पता लगेगा क्या होगा। गाइस इस टाइम सबकी ना हो चुकी है और अब बस भाई और नहीं। अब बहुत हो गया। ओवर एक्टिंग करता साला, ओवर एक्टिंग की औलाद। अब तेरे को बराबर होता नहीं क्या बोलने को? चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। तो गाइस ये दे दो बस आप। फटाफट खोलो उसको यार, खोल को। शिवम ने हमारे से ज्यादा मिर्च खत्म करी है, पर हमारी तो थोड़ी थोड़ी बच भी गई है। पर ये सारी खाई दिया। भाई देख तेरा भाई बिना दही के भी रह लेगा। ठीक है ना, मेरी भी पूरी खत्म हो चुकी है ऑलमोस्ट। ये इसने तोड़ी है, झूठ बोल रहा है। यार खोल दो यार इसको। तो गाइज ये चैलेंज यहीं पर ख़त्म होता है। गाइज ये चैलेंज यहीं पर ख़त्म होता है। और हम थोड़ा तो हम लोग सब वैसे तो भाई है, चलता है हमारे में, हम ऐसे ही खा लेंगे इसको। आए बना दो यार, ले भाई चम्मच दे दो गाइज। चम्मच है। तो गाइज चम्मच हमें इससे बनानी पड़ेगी। जुगाड़ू चम्मच। देख के लिप्स मत कटवा लेना भाई इससे। आनंद आ गया। आनंद आनंद तो भैया आजकल काम पे गए हुए हैं। काम पे गई हो कहाँ है आनंद? कहाँ है? मिला थोड़ा सुकून मिला। कौन मिला? सुबह पता लगेगा क्या मिला। सुबह ये जो निकली है ना ऐसे ही बिना चबाए निकली है, ये सुबह साबुत ही निकलेगी ऐसे। बस मैं नहीं खाता। ले भाई गाइज मिलते हैं एक नई वीडियो में। ये चैलेंज यहीं पर ख़त्म करते हैं।